उपचार और सुखी जीवन चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हर तरह की खांसी और कफ की समस्या से छुटकारा दिलाने वाला नुस्खा हम आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं। दोस्तों, खांसी चाहे जैसी भी हो, सूखी हो या बलगम वाली खांसी हो या फिर तेज दवाओं के सेवन के कारण छाती पर कफ जम गया हो, तो उसे आप नुस्खे को अपनाकर इसे सेवन करके आप बहुत आसानी से इन समस्याओं से छुटकारा पा सकते हैं। दोस्तों, सर्दियों के मौसम में खांसी, जुकाम, कफ की समस्या हो जाना बिल्कुल आम बात है। आप घबराएं नहीं। आज जो नुस्खा हम आपको बता रहे हैं दोस्तों, ये संजीवनी बूटी की तरह काम करता है और बहुत ही इफेक्टिव नुस्खा है। दोस्तों, इसको बनाने के लिए आपको सिर्फ 2 चीज़ों की आवश्यकता होगी। एक तो भुनी हुई फिटकरी 10 ग्राम लें और देसी खांड 100 ग्राम। ये दोनों ही चीज़ें किसी भी राशन शॉप से आपको बहुत आसानी से मिल जाएंगी। इन दोनों को बारीक पीसकर आपस में मिला लें अच्छे से और इनको बराबर मात्रा में इनकी 14 पुड़िया बना लें। दोस्तों, इसके सेवन करने का तरीका आप ध्यान से सुने। सूखी खांसी यदि आपको है तो इसमें 125 ग्राम गर्म दूध के साथ 1 पुड़िया हर रोज रात को सोते समय लेनी है। और यदि आपको गीली खांसी है यानी बलगम वाली खांसी है तो 125 ग्राम गर्म पानी के साथ 1 पुड़िया रात को सोते समय हर रोज लेनी है। दोस्तों, पहली पुड़िया लेने से ही आपको फ़र्क लगने लगेगा, लेकिन आप इसको दवा को बीच में मत रोकना। 14 पुड़िये जो आपने बनाई है वो सारी पुड़िये एक एक करके हर रोज ले लेना। दोस्तों, बीच में यदि आप इस नुस्खे को रोकते हैं, बीच में दवा बंद करते हैं, तो आपको खांसी फिर दोबारा हो सकती है। और यदि आपने सारी पुड़िये खा ली एक एक करके हर रोज, तो जीवन में आपको खांसी कभी नहीं होगी और खांसी से आपको हमेशा ही बचाव रहेगा। दोस्तों, हम आपको ये बता दें कि फिटकरी भूनने का तरीका क्या है, फिटकरी को पाउडर बनाने का तरीका क्या है। दोस्तों, सबसे पहले फिटकरी को किसी भी इमाम जस्ते में डालकर कूटकर इसका बारीक पाउडर बना लें और इसको लोहे की कढ़ाई में या फिर तवे के ऊपर डालकर स्टोव के ऊपर रख दें और धीमी आंच पर इसको पकाएं। ये फूलने लगेगा, पानी जैसा हो जाएगा और फिर फिटकरी धीरे धीरे सूखने लगेगी। आप इसको चाकू की सहायता से इसको फिटकरी को फिर उलट देना ताकि दोनों तरफ से ये फिटकरी पक जाए। जब ये पक जाए और इसमें फूला बनना बंद हो जाए, उबलना ये बंद हो जाए, तो आप इसको स्टोव को बंद करके तवे को नीचे उतार लें और इसको ठंडा होने दें और इस फिटकरी को पीस लें। इस तरह से भुनी हुई फिटकरी का पाउडर बनाया जा सकता है बहुत आसानी से। जब आप राशन की शॉप में इसको लेने जाएंगे तो शायद आपको वहाँ पर भुनी हुई फिटकरी ना मिले, आपको ऐसे ही रॉ मटेरियल मिलेगा। तो इसे आप घर में भूनकर इस तरह से आप पाउडर बना सकते हैं बहुत आसानी से। और देसी खांड ये बूरा की तरह होती है, ये आपको इसमें आपको कुछ भी नहीं करना है, ये पिसी हुई आपको मिलेगी और सिर्फ फिटकरी को भूनकर उसमें आप ये खांड मिला लें और ये नुस्खा आपका बनकर तैयार हो जाएगा। दोस्तों, जैसा हमने आपको बताया है कि ये हर तरह की खांसी और बलगम और कफ जैसी समस्याओं के लिए रामबाण नुस्खा है। इसके साइड इफ़ेक्ट नहीं होंगे और सर्दियों के मौसम में बहुत लोगों को सर्दी, जुकाम, खांसी, कफ, बलगम ये सारी समस्याएं हो जाती हैं, आम बात है। तो इससे छुटकारा पाने का ये रामबाण उपाय आप ज़रूर इस्तेमाल करें और इन समस्याओं से छुटकारा पा लें। दोस्तों, आज के लिए सिर्फ इतना ही। हमारी ये वीडियो और बताया गया नुस्खा यदि आपको अच्छा लगा हो तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और दूसरे लोगों के साथ भी शेयर करें। हम जल्दी फिर लौटेंगे कुछ नए मर्ज और उनके आसान से उपायों के साथ। तब तक आप हंसते रहें, मुस्कुराते रहें और अपना ख्याल रखें।